फ्रेंड्स तो सुबह सुबह निकल चुका हूँ झील देखने के लिए यहाँ पे गांव में। और बहुत दिन के बाद फ्रेंड्स इधर आया हूँ तो इधर का नज़ारा आप देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है। और अभी अभी मूंग हुआ है तो मूंग का खेती हो रहा है यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स। बिहार में प्रसिद्ध है मखाना नाम से खेती, और ये मखाना का चाष है, गाछ पेड़ है और हम लोग का भी है, लेकिन हम लोग का मखाना नहीं है। जो फ्रेंड्स देख रहे हैं ये मेरा है, यहाँ से लेके वहाँ तक बहुत लंबा है। मेरा खेती में मखाना नहीं हुआ है, मैं नहीं किया हूँ, लेकिन बाकी सब समाज करके रखा है अपना अपना। यहाँ पे मेरा गांव का जितना समाज है सबका अपना अपना ज़मीन है, अपना अपना खेती है, लेकिन मेरा मखाना नहीं किया हूँ। मैं मच्छी का किया हूँ, ये जंगली मच्छी इसमें रहता है, वही देखने के लिए फ्रेंड्स आया हूँ कि यहाँ पे क्या कर सकता हूँ। लेकिन करूँगा कुछ ना कुछ, एक टाइम आएगा मेरा भी मखाना चाष होगा, क्योंकि मेरा जो है यहाँ पे जो गड्ढा है बहुत ही गहरा है, इसके लिए नहीं किया हूँ। लेकिन अभी कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा, क्योंकि सब पूरा यहाँ पे देख सकते हैं सब मखाना हो। तो अभी के